Hello students, welcome back to Math Stimulus, because math is the music of reason. Here we are going to learn very interesting topic of calculus, that is differentiation. So let us start with the base of differentiation, chain rule. First, we are going to learn what is derivative of dependent variable with respect to independent variable. If we have a function y is equal to fx, then x is called independent variable and y is called dependent variable, because as per the different values of x, y gets its values. If you are going to differentiate y is equal to fx, you will get dy by dx or f prime x. You can write in any way. Secondly, if any function is represented in the form of x is equal to f of t, here t is independent variable, x is dependent variable. If we will differentiate here, we will differentiate x with respect to t and will write it as dx upon dt. If any function is in the form of z is equal to f of theta, here theta is independent and z is dependent on theta. If you are going to differentiate here, you will get differentiation of z with respect to theta, and you can write it as dz upon d theta. If any function is in the form of w is equal to f of phi, again w is dependent on phi, and if you are going to differentiate here, you will get dw upon d phi. So now you are very well clear what is a dependent variable and what is independent variable. So function jis bhi form mein likha hua hai, yadi y is equal to fx likha hua hai, to you will get dy by dx. If z is equal to theta hai, then you will get dz upon d theta. If w is equal to f of phi hai, you will get dw upon d phi. Now move on. What are rules of differentiation? First rule. ये rule आपने 11th class में कर रखे हैं. This is just for the recall. What is the first rule? First rule is differentiation of any constant term is a zero. Where what is this a? This a is a constant. Why differentiation of a constant term is zero? Answer of each y you have already get in 11th class by the first principle. जहाँ हमने first principle से differentiations find out किए थे, there we have find out what is the differentiation of constant term, what is the differentiation of sin x, what is the differentiation of cos x. We have find out many differentiations with the first principle. There we have find the reasons. Now here we are directly using those results. And how will you, what are these results? And how we are going to use these results, we are moving in this way. So first rule is differentiation of constant is zero. For example, differentiation of 10 kya hoga? Zero, constant, because here is no variable. If term is differentiation of 5 cube, again no variable here, so constant term hai ye aur iska differentiation zero hoga. If I am considering example of differentiation of log 5, no variable also here. यदि कोई वेरिएबल प्रेजेंट नहीं है तो वो कॉन्स्टेंट ही आपकी टर्म ट्रीट होगी. तो डिफरेंशिएशन ऑफ लॉग 5 इज जीरो. डिफरेंशिएशन ऑफ साइन 5, अगेन नो वेरिएबल, जीरो डिफरेंशिएशन. डिफरेंशिएशन ऑफ 5a, चिल्ड्रन सी, दिस इज a, a इज अ कॉन्स्टेंट टर्म एंड वी आर गोइंग टू डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x. अगर यहाँ x होता तो हम इसको डिफरेंशिएट कर सकते थे. जब तक यहाँ वेरिएबल x नहीं है तो ये कॉन्स्टेंट ही टर्म है आपकी. दिस इज अ कॉन्स्टेंट 5a, सो डिफरेंशिएशन ऑफ 5a इज इक्वल टू जीरो. डिफरेंशिएशन ऑफ e रेस टू द पावर n, अगेन नो वेरिएबल प्रेजेंट, x इज एब्सेंट, सो आपका डिफरेंशिएशन होगा जीरो. तो हमने जाना है कि डिफरेंशिएशन ऑफ कॉन्स्टेंट टर्म क्या होगा, हमेशा जीरो होगा, चाहे वो किसी भी फॉर्म में लिखा हो. यदि वो एब्सेंट है तो वो टर्म आपकी कॉन्स्टेंट ही काउंट होगी, क्योंकि हम यहाँ डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं. यदि किसी भी टर्म में यहाँ एक्स प्रेजेंट होता तो उसे हम कहते हैं वेरिएबल प्रेजेंट है, अदरवाइज
These all are constant terms and differentiation will be 0. What is rule 2? Rule 2 is differentiation of x raised to the power n is n x ki power n minus 1, where n is a constant. Ye rule bhi aapne pehle kar rakha hai. X ki power n means n x ki power n minus 1. For example, x ki power minus 3 upon 5. तब क्या करते हो, पावर आगे और एक पावर कम हो जाती है आपकी. तो n x की पावर n माइनस 1, दिस इज द डिफरेंशिएशन. सेकंड एग्जांपल, x की पावर 5a इज अ कांस्टेंट, वेरिएबल की पावर कांस्टेंट, x की पावर n, तो डिफरेंशिएशन होगा n, आपका n आएगा यहां पर, दिस इज n x की पावर n माइनस 1. सो if 5a, here a is not treated as variable, this is important point to be noted down. Next, recall for the next rule, you recall differentiation of log x is 1 upon x. यदि हमें differentiation log f का करना हो तो क्या होगा, if I am replacing this x with f, then what will be the effect on differentiation, where f क्या है आपका, f एक function है x का ही, differentiation of log f होगा 1 upon f, like log x का differentiation 1 upon x है, तो log f का differentiation होगा 1 upon f into differentiation of f, ये step यहाँ extra आएगा. So differentiation of log f is 1 upon f into differentiation of f. For example, मैंने एक एग्जांपल लिया log of 7x plus 4. Children, see 7x plus 4, this is a function. तो हमें क्या करना है, log f का differentiation करना है. तो first of all, पहला formula लगेगा 1 upon f. 1 upon f and आप फिर multiply करोगे differentiation of f से, that is differentiation of 7x plus 4. You will get 7 upon 7x plus 4. तो इस स्लाइड में हमने तीन रूल किए हैं, डिफरेंशिएशन ऑफ कांस्टेंट 0 है, डिफरेंशिएशन x की पावर n x की पावर n माइनस 1 है, जिसमें हमारा ये पॉइंट x की पावर 5a, दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट टू नोट डाउन. यहां आपका 5a कांस्टेंट है, तो n पूरा का पूरा बाहर आ गया, n x की पावर n माइनस 1, log f का डिफरेंशिएशन 1 upon f into डिफरेंशिएशन ऑफ f. मूविंग ऑन, चेन रूल. What is chain rule? This is very very important term in the base of differentiation. What is chain rule? Chain rule means differentiation of composite function. What is a composite function? You have learned recently in chapter 2. What are composite functions? Here we are going to differentiate composite function, then we'll use chain rule. Suppose I am having a function f of g of x. G of x, here what is x? Independent variable. Y is dependent variable. So we'll find here dy by dx. So dy by dx kya hoga bachcho? Ye hoga f prime gx into differentiation of gx. आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, या f प्राइम gx, डिफरेंशिएशन ऑफ gx को आप g प्राइम x से भी आप लिख सकते हो. नाउ क्या हुआ, ये कैसे हुआ, थोड़ा कुछ कम समझ आया, चलो ठीक है. इसको थोड़ा एक्सप्लेन करने से पहले हम यहाँ एग्जांपल को समझते हैं. सपोज मेरे पास एग्जांपल है y इज इक्वल टू साइन x का होल स्क्वायर. चिल्ड्रन सी हियर, व्हाट इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, दिस इज x, दिस x इज योर इंडिपेंडेंट वेरिएबल, y is dependent variable. You need to find dy by dx. See, first of all here x goes to sign. Is x goes to sign se pehle ek story samajhte hain. Suppose we have a children which is locked in a room which has 3 doors. If we want to reach that particular child, so we will open these doors one by one. First we will open outermost door, then innermost first door, then innermost second door. So we have to open these doors one by one, then only we can reach up to that child.
Here, we have this x with us, which is deep embedded. जिस तक हमने पहुंचना है, अगर हमने differentiation of y with respect to x करना है, तो हमने x तक पहुंचना है. अब देखते हैं, x कितने दरवाजों में बंद है. सबसे पहले देखो, x गया sin के पास. x moves to sin and becomes sin x. Then, sin x goes to square and it becomes sin x का whole square. This is a required function. तो सबसे पहले मुझे कौन सा दरवाजा खोलना है? Square का. और फिर मुझे दरवाजा खोलना है साइन का. सो इसका मतलब मुझे यहाँ पर दो डिफरेंशिएशन करने होंगे. सबसे पहले मैं पावर के लिए डिफरेंशिएशन करूँगी. जो मेरी पावर 2 है, मैं पहले पावर 2 के लिए डिफरेंशिएशन करूँगी. मैं स्क्वायर को डिफरेंशिएट करूँगी. उसके बाद मैं साइन के लिए डिफरेंशिएशन करूँगी. 1/1 आउटर मोस्ट डोर टू इनर मोस्ट डोर पर हम जाएंगे. सो dy/dx is equal to डिफरेंशिएशन ऑफ साइन x का होल स्क्वायर. तो सबसे पहले आप 2 के लिए डिफरेंशिएशन कर रहे हो, तो 2 This is something like function की power n. तो power आगे आएगी, this is your n. और sin x की power एक कम होगी और यहाँ आपके पास आ गया 1. तो 2 sin x. अब आपने power की differentiation की है. आपको power differentiation करना है sin x के लिए, sin के लिए. तो आपके पास क्या बचा? Sin x. तो अभी आपको second step में करनी है sin x का differentiation. ये हुआ, पहला step आपका हुआ 2 sin x, power का differentiation हुआ 2 sin x की power 1. Now differentiation of sin x. So you will get finally 2 sin x ka differentiation cos x. So now you are very much clear what is chain rule. Chain rule means 1/1 we need to open doors. So 1/1 we need to do the differentiation from outermost function to innermost function. We will do differentiation because we are moving like a chain here, so we are calling it a chain rule. Now again I am coming here on my definition. If y is equal to f of gx, differentiation would be dy/dx f prime gx. पहले आपने f के लिए differentiation किया outermost door पर, उसके साथ ही multiply करोगे differentiation of gx करोगे. तो ये आप कह सकते हो डेरिवेटिव ऑफ आउटसाइड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ इनसाइड फंक्शन. यदि ये 2 की कंपोजिशन है, यदि 3 की कंपोजिशन होती तो आपके पास इनर मोस्ट का डेरिवेटिव और आ जाता. नाउ फर्स्ट रिकॉल एलजेब्रा ऑफ डिफरेंशिएबल फंक्शंस. चिल्ड्रन, दिस ऑल एलजेब्रा वी हैव लर्नड इन 11th क्लास. व्हाट इज इट? Differentiation of constant term. Differentiation of constant term is zero. अभी मैंने आपको समझाया पहले ही. Differentiation of lambda हमारा यहाँ पे constant है. Differentiation of lambda u. What is u? U, v, w are the functions of x. So if we are finding differentiation of lambda u, this implies is lambda is a constant. Constant हमारा बाहर आ जाएगा और हम differentiation करेंगे u का with respect to x. यदि मुझे differentiation करना है दो functions के sum का. पहला फंक्शन u प्लस v, तो डिफरेंशिएशन du upon dx प्लस dv upon dx होगा. यदि मेरे पास दो फंक्शंस की प्रोडक्ट है तो मुझे डिफरेंशिएशन कैसा करना है? प्रोडक्ट रूल. आपको याद आया कि हमने प्रोडक्ट रूल कुछ किया था? प्रोडक्ट रूल में हम क्या करते हैं कि फर्स्ट फंक्शन एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड फंक्शन प्लस सेकंड फंक्शन एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन. तो प्रोडक्ट रूल लगता है यदि दो फंक्शंस की प्रोडक्ट है. यदि दो फंक्शंस हमारे पास रेशनल फॉर्म में है तो हम क्या लगाते हैं? कोशेंट रूल. इसमें प्रोवाइडेड जब भी हमारा कोशेंट फंक्शन होता है तो हमें सबसे पहले कंडीशन देखनी होती है कि इट शुड नॉट बी इक्वल टू जीरो. वी शुड नॉट बी इक्वल टू जीरो. व्हाट इज कोशेंट रूल? आपका जो भी फंक्शन डिनोमिनेटर में है आप उसका स्क्वायर करेंगे. तो नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर नीचे वाला फंक्शन एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ द फंक्शन विच इज प्रेजेंट इन न्यूमिरेटर डी यू अपॉन डी एक्स माइनस ऊपर वाला फंक्शन एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ द फंक्शन विच इज प्रेजेंट इन डिनोमिनेटर. तो ये आपका क्वेश्चन रूल लगता है यदि हमारे दो फंक्शन रेशनल फॉर्म में है या तीन फंक्शन हमारे प्रोडक्ट फॉर्म में है. तो हमारे तीन का प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगेगा. सपोज यू वी एंड डब्ल्यू थ्री फंक्शन हैं तो आप पहले डिफरेंशिएशन पहले फंक्शन का करेंगे, दो को छोड़ेंगे, फिर दूसरे का डिफरेंशिएशन करेंगे, रिमेनिंग दो को छोड़ देंगे, थर्ड फंक्शन का डिफरेंशिएशन करेंगे और रिमेनिंग टू को छोड़ देंगे. दिस इज वन मोर डिफरेंशिएशन ऑफ वन अपॉन यू.
वन अपॉन यू ये फंक्शन है आपका, यू इज अ फंक्शन. सपोज करो वन अपॉन एक्स, एक्स इज ऑल्सो ए फंक्शन. वन अपॉन टू एक्स प्लस थ्री, हेयर टू एक्स प्लस थ्री इज अ फंक्शन. वन अपॉन सेवन एक्स माइनस फोर, तो यू इज सेवन एक्स माइनस फोर. तो इन दैट केस आपको क्या करना है, यदि आपका वन अपॉन एक्स होगा तो आप क्या डिफ्रेंशिएशन करोगे, यू विल ट्रीट इट एज एक्स की पावर माइनस वन. पावर एक्स आपकी बाहर आएगी माइनस वन और एक पावर कम होगी, तो उसका डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन आपका बनता है माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर. सो सेम वे यहाँ आपका बनेगा माइनस वन अपॉन यू स्क्वायर. अब क्योंकि यू आपका एक्स का फंक्शन है तो आपको यहाँ पर डी यू बाई डी एक्स निकालने की ज़रूरत है, क्योंकि कंपोजिशन हो गया, एक्स आपके कंपोजिशन में है, फंक्शन है. सो माइनस वन अपॉन यू स्क्वायर इंटू डी यू अपॉन डी एक्स. टू मेक इट क्लियर वी आर मूविंग ऑन विद द more examples. Here again I am continuing chain rule. For example, मेरे पास एक function है y is equal to cos x square. Cos x square में theta में x square है. Children see here, यहाँ x सबसे पहले किसके पास जा रहा है, square के पास. तो it is going to become x square. Then x square is moving to cos and it is becoming cos x square. तो वॉट आर द टू डोर्स, x किन दो डोर्स के अंदर बंद है, पहला cos, आउटर मोस्ट इज cos, देन स्क्वायर. तो आप डिफ्रेंशिएशन करोगे, पहले यहाँ cos के लिए डिफ्रेंशिएशन करोगे. तो cos थीटा, cos थीटा का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन थीटा. फिर आप डिफ्रेंशिएशन करोगे थीटा के लिए, स्क्वायर के लिए, तो डिफ्रेंशिएशन ऑफ x स्क्वायर वो होगा, वो आपके साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा 2x होकर. Now, here it is question 1. For example, एक और question मैं ले रही हूँ, ये हमारी NCERT miscellaneous का second question है. Question है differentiation of, find करो sin cube x plus cos cube x. Children, first of all see here, it is u plus v. First function plus second function. तो आप सबसे पहले तो algebra लगाओगे, different this will equal to differentiation of sin cube x plus differentiation of cos cube x. अब यहाँ पे वही, पहले पावर के लिए डिफरेंशिएशन करोगे और फिर आप साइन के लिए डिफरेंशिएशन करोगे. तो 3 साइन स्क्वायर एक्स और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स. लाइकवाइज आप सेकेंड टर्म में करोगे, पावर आ गए 3 इंटू कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स. इस तरीके से आपको डिफरेंशिएशन करना है. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, 5.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन 4 है, डिफरेंशिएशन ऑफ sec ऑफ 10 रूट एक्स. ध्यान से देखो, sec थीटा और थीटा की जगह आपके पास है 10 रूट एक्स. सो यहाँ की कंपोजिशन में देखो, x पहले स्क्वायर रूट के पास गया है, स्क्वायर रूट 10 के साथ और 10 रूट एक्स sec के साथ. तो यहाँ आपके पास तीन फंक्शंस की कंपोजिशन है. सबसे पहले आप बाहर वाले दरवाजे, सबसे पहले sec थीटा का डिफरेंशिएशन हुआ sec थीटा 10 थीटा. तो sec थीटा 10 थीटा, फिर डिफरेंशिएशन हुआ 10 थीटा का, डिफरेंशिएशन ऑफ 10 थीटा और फिर डिफरेंशिएशन होगा थीटा का. तो इस तरीके से आपका आंसर आएगा sec ऑफ 10 रूट एक्स, 10 ऑफ 10 रूट एक्स. अब जब डिफरेंशिएशन 10 रूट एक्स का करोगे तो 10 थीटा का डिफरेंशिएशन sec स्क्वायर थीटा, 10 रूट एक्स का डिफरेंशिएशन sec स्क्वायर रूट एक्स और रूट एक्स का डिफरेंशिएशन 1 अपॉन 2 रूट एक्स. इस तरीके से आपको डिफरेंशिएशन मिलेगा. नेक्स्ट लेट अस कंसीडर फ्यू मोर एग्जांपल्स. डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स की पावर 4 ई रेज़ टू द पावर एक्स लॉग एक्स. चिल्ड्रन यू कैन सी हियर थ्री फंक्शंस आर देयर इन मल्टीप्लिकेशन. तो यू वी डब्ल्यू, दिस इज यू वी डब्ल्यू. तो आप फॉर्मूला लगाएंगे, पहले आप डिफरेंशिएशन करेंगे फर्स्ट फंक्शन का, दो को छोड़ा, फिर आप डिफरेंशिएशन करेंगे सेकंड फंक्शन का, रिमेनिंग टू को आप छोड़ देंगे, फिर आप डिफरेंशिएशन करेंगे थर्ड फंक्शन का और रिमेनिंग टू को आप छोड़ देंगे, एंड यू विल कंप्लीट फॉलोइंग स्टेप्स. नेक्स्ट एग्जांपल है, हियर एक्स की पावर 4 अपॉन लॉग एक्स रेज टू द पावर माइनस 7 अपॉन 3. ध्यान से देखो, इट इज समथिंग टाइप ऑफ एफ रेज टू द पावर एन, f raised to the power n, और फंक्शन भी आपका जो है वो रेशनल फंक्शन है.
जब आप इसको डिफरेंशिएट करोगे, सबसे पहले आप पावर के लिए डिफरेंशिएट करोगे, एन एफ रेज टू द पावर एन माइनस वन. आपने पहले फर्स्ट स्टेप की डिफरेंशिएशन की पावर के लिए, पावर आगे और फंक्शन की पावर एन माइनस वन. अब क्या करना है, डिफरेंशिएशन ऑफ एफ करना है. डिफरेंशिएशन ऑफ एफ, और एफ फंक्शन आपका कैसा है, रेशनल फंक्शन है, एक्स की पावर फोर अपॉन लॉग एक्स. जब आप इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो इसके डिफरेंशिएशन में आपको याद आया क्या लगेगा, ये अपॉन फॉर्म है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, तो आप लगाएंगे क्वेश्चन रूल. तो दिस इज योर क्वेश्चन रूल, नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर, फंक्शन एज इट इज, ऊपर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन, माइनस ऊपर वाला फंक्शन एक्स की पावर फोर एज इट इज, डिफरेंशिएशन ऑफ द फंक्शन विच इज इन डिनोमिनेटर, और लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन होता है 1/x. तो हमने वो वैल्यू रख दी और सिंप्लीफिकेशन करने के बाद वी हैव गॉट दिस रिजल्ट. नेक्स्ट, व्हाट इज द डिफरेंशिएशन ऑफ रूट एफ. डिफरेंशिएशन ऑफ रूट एफ इज 1/2 √f डिफरेंशिएशन ऑफ एफ. रूट एफ अगर आपके पास है तो डिफरेंशिएशन 1/2 √f. सेम f की पावर हाफ है, हाफ पावर आगे ली, एक कम करोगे तो माइनस में जाके 1/2 √f बनेगा. इनटू आपको डिफरेंशिएशन ऑफ f फंक्शन भी करना है. f आपका हर जगह यहाँ फंक्शन है x का ही. सो लेट अस टेक एन एग्जांपल. दिस इज योर क्वेश्चन ऑफ 7 of 5.2 एक्सरसाइज. व्हाट दिस क्वेश्चन सेज, फाइंड द डिफरेंशिएशन ऑफ ट्वाइस ऑफ अंडर रूट कॉट एक्स स्क्वायर. चिल्ड्रन सी, दिस इज कॉन्स्टेंट ट्वाइस, दिस इज रूट पावर, पावर के अंदर कॉट एक्स स्क्वायर. तो सबसे पहले 2 को आपने एज इट इज छोड़ा, एंड दिस इज रूट एफ. ये रूट, ये फंक्शन एफ है आपका, यहाँ पर रूट एफ, तो आपका डिफरेंशिएशन होना 1/2 √f. एफ इज कॉट एक्स स्क्वायर, और साथ में आपको करना है डिफरेंशिएशन ऑफ फंक्शन. तो कॉट थीटा, एक्स स्क्वायर इज थीटा, तो कॉट थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस कॉस एक्स स्क्वायर थीटा, दिस इज थीटा. आपने कॉट के लिए डिफरेंशिएशन किया है, फिर आप डिफरेंशिएशन करोगे स्क्वायर के लिए, एक्स तक पहुंचना है आपको. तो डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स स्क्वायर किया तो 2x आया. सो इन दीज स्टेप्स योर डिफरेंशिएशन इज कंप्लीटिंग. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्स्टेंट एज इट इज, रूट के लिए हमने किया डिफरेंशिएशन, फिर कॉट थीटा का किया, और फिर थीटा का किया, जो भी हमारे थीटा के प्लेस पर यहाँ प्लेस्ड है. सॉरी. Now rule 5 is differentiation of e raised to the power f. Children recall, you know what is differentiation of e ki power x. e ki power x ka differentiation e ki power x hi hota hai. Lekin yadi hum x ko f se replace kar dein, to humare differentiation pe kya fark padega? Ye hoga hamara e ki power f into differentiation of f. This step will be added where f is a function of x. See example, यदि मुझे differentiation e की power x करना है तो इस formula के according e की power x और differentiation of x, तो differentiation of x तो 1 ही होता है, तो हमारे पास वही formula आ रहा है जो हमने already हमें पता है. If we are having function e raised to the power x और हमने इसका differentiation करना है, तो ये हमारे पास e की पावर f, फंक्शन की जगह मेरे पास है रूट एक्स, तो क्या डिफरेंशिएशन होगा, e की पावर f एंड डिफरेंशिएशन ऑफ f. e की पावर f और हमारे पास f जो रूट एक्स है, उसका डिफरेंशिएशन 1/2 √x. तो मेरा ये आंसर आपको मिलेगा. यदि मेरा एग्जांपल है e की पावर साइन x रेज टू द पावर 7, हेयर दिस इज योर फंक्शन. यहाँ आप करोगे e की पावर f डिफरेंशिएशन ऑफ साइन f, e की पावर f, अब साइन f में पहले साइन का डिफरेंशिएशन cos थीटा, थीटा के प्लेस पे आपका x की पावर 7 है, साइन थीटा, डिफरेंशिएशन ऑफ साइन थीटा इज cos थीटा. फिर आप करोगे x की पावर 7 का डिफरेंशिएशन साथ में, और ये आएगा 7x की पावर 6. इस 7x की पावर 6 यहाँ आकर आपका डिफरेंशिएशन कंप्लीट हो रहा है. यदि क्वेश्चन आपके पास है e x रेज टू द पावर 7 sin x, तो आपके पास बेटा ये दो फंक्शंस f में हैं, u इंटू v e रेज टू द पावर f
और आपका फंक्शन f दो फंक्शंस की प्रोडक्ट है, तब आपके डिफरेंशिएशन में क्या फर्क पड़ेगा? सबसे पहले तो आप e की पावर f को ही देखोगे, e की पावर f का डिफरेंशिएशन e की पावर f एंड डिफरेंशिएशन ऑफ f, दिस इज योर f फंक्शन। अब यहाँ पर क्योंकि दो फंक्शन प्रोडक्ट में है, x की पावर 7 इंटू साइन x, तो यहाँ आपका फिर प्रोडक्ट रूल लगेगा। यू विल कंसिडर इट फर्स्ट फंक्शन u, सेकेंड फंक्शन v, तो यहाँ फॉर्मूला लगाओ, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज x की पावर एज इट इज, डिफरेंशिएशन ऑफ साइन x cos x हो गया, एंड सेकेंड फिर सेकेंड फंक्शन एज इट इज एंड डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन, तो फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करोगे तो 7x की पावर 6 आएगा, एंड दिस वे यू विल गेट द कंप्लीट रिजल्ट। नाउ मूव ऑन, डेरिवेटिव ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक कंपोजिट फंक्शंस। ट्रिग्नोमेट्रिक कंपोजिट फंक्शंस चिल्ड्रन, आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के फॉर्मूले रिवाइज्ड हैं, डिफरेंशिएशन ऑफ साइन थीटा कॉस थीटा, डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस थीटा माइनस साइन थीटा, डिफरेंशिएशन ऑफ टेन थीटा sec square theta एंड सो ऑन। लेकिन यदि थीटा हमारा f से रिप्लेस हो जाए, हमारे कंपोजिशन आ जाए, यदि मेरे पास हो साइन f, तो मेरे पास डिफरेंशिएशन में क्या फ़र्क आएगा? यहाँ हम ये देखने जा रहे हैं। तो डिफरेंशिएशन में फ़र्क आएगा बेटा, पहले साइन f का डिफरेंशिएशन आप सेम करोगे cos f, इसके साथ में वही जो अब तक हम करते आ रहे हैं हर स्टेप के अंदर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे डिफरेंशिएशन ऑफ f, क्योंकि अगेन वही कंपोजिशन है, वन बाय वन हमने f तक ही जाना है। सो साइन f का डिफरेंशिएशन हुआ cos f इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ f। एग्जांपल देखते हैं बेटा, यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि f हमारा x का फंक्शन है और x हमारा रेडियंस में है, एंगल हमारा रेडियन में होगा, तो हमारा ये फॉर्मूला है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे डिफरेंशिएशन निकालना है साइन x की पावर n, तो मेरा डिफरेंशिएशन क्या होगा, x की पावर n मेरे थीटा के प्लेस पर है, तो साइन थीटा का डिफरेंशिएशन cos थीटा, और डिफरेंशिएशन ऑफ x की पावर 9 और साथ में होगा क्योंकि ये f है मेरे पास में f, फाइनल आंसर आएगा cos x की पावर 9 9x रेज टू द पावर 8। यहाँ मेरा ये एंगल रेडियन में, सपोज ये होता x रेज टू द पावर 9 डिग्री, तो आप क्या करते, पहले इस एंगल को आप रेडियन में कन्वर्ट करते बाय मल्टीप्लाइंग इट बाय पाई बाय 180, और तब आप इसको फॉर्मूले को लगाओगे। अगर मेरे को डिफरेंशिएशन करना है साइन ऑफ लॉग एक्स, तो इट इज एफ साइन ऑफ एफ, थीटा के प्लेस पे मेरे पास फंक्शन है दैट इज लॉग एक्स, अगेन डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस ऑफ फंक्शन एफ एंड डिफरेंशिएशन ऑफ एफ। नेक्स्ट लाइकवाइज, अगर cos f है तो माइनस साइन f डिफरेंशिएशन ऑफ f, cot f है तो माइनस cos x स्क्वायर f डिफरेंशिएशन ऑफ f, cosec f है माइनस cosec f, cot f डिफरेंशिएशन ऑफ f। इस तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के डेरिवेशंस करेंगे, डिफरेंशिएशंस करेंगे। नाउ हियर वी आर गोइंग टू लर्न रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन ऑफ लॉग एंड एक्सपोनेंशियल फॉर्म। हमें यदि डिफरेंशिएशन निकालना है a रेज़ टू द पावर f, इट इज वन ऑफ द एक्सपोनेंशियल फॉर्म, a रेज़ टू द पावर f, a रेज़ टू द पावर f का डिफरेंशिएशन होगा a रेज़ टू द पावर f log a इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ f, वेयर f इज अ फंक्शन ऑफ x। फॉर एग्जांपल c, a आपका कांस्टेंट है बेटा, यहाँ पर ये आपने पॉइंट ध्यान रखना है, यदि तो फर्स्ट ऑफ ऑल सी 3 रेज टू द पावर x, मुझे इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो फॉर्मूला क्या लगेगा, a रेज टू द पावर x log a इनटू अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, यदि यहाँ f होता तो आप डिफरेंशिएशन करते x का, लेकिन मेरे पास यहाँ f नहीं है, x है तो डिफरेंशिएशन ऑफ x आपका 1 होता है, तो मेरे पास क्या आता है a रेज टू द पावर x log a। सो ये फॉर्मूला आप 11th क्लास में कर चुके हो कि डिफरेंशिएशन ऑफ a रेज़ टू द पावर x क्या होता है, a रेज़ टू द पावर x log a होता है हमारा। बट अगर ये यहाँ पर x f से रिप्लेस हो गया है, तो डिफरेंशिएशन a रेज़ टू द पावर f का है, a रेज़ टू द पावर f log a इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ f साथ में, तो हर स्टेप में वही कि हमारा f का भी डिफरेंशिएशन होगा, वही कंपोजिशन जो हमारी मेन ऐड हो रही है वो यही है कि जहाँ हमारा x f से रिप्लेस हो गया है, आपने उसके डिफरेंशिएशन से मल्टीप्लाई
और करना है. नाउ डिफरेंशिएशन ऑफ 9 रेज टू द पावर 6 एक्स. अगर मैंने डिफरेंशिएशन करना है इसका, तो यहाँ पर मेरे पास a रेज टू द पावर x मेरा फंक्शन f है. दिस इज a रेज टू द पावर f. तो डिफरेंशिएशन देखो ध्यान से, a रेज टू द पावर f इंटू log a. ये मेरा एक डिफरेंशिएशन कवर हुआ, फर्स्ट रो मेरा ओपन हुआ. अब मुझे डिफरेंशिएशन करना है f का, और मेरे पास f क्या है, 6 रेज टू द पावर x. इसका डिफरेंशिएशन फिर से मेरे पास फॉर्मूला लगेगा a रेज टू द पावर x वाला. ये पहले स्टेप ऑलरेडी मेरे पास जो मैंने डिफरेंशिएशन कर लिए थे, अब इसकी डिफरेंशिएशन 6 रेज टू द पावर x की डिफरेंशिएशन आएगी, 6 रेज टू द पावर x इंटू log 6. तो फाइनल ये डिफरेंशिएशन हमारा बनेगा. नेक्स्ट नेक्स्ट रूल आर रिगार्डिंग log. आपको log के कुछ फॉर्मूले याद है, प्रॉपर्टीज ऑफ log. log m इंटू n इज log m प्लस log n. अब अगर आपको डिफरेंशिएशन करना हो log u v का, वेयर u एंड v आर फंक्शंस ऑफ x, log u v. तो सबसे पहले आप log u v के अंदर log की प्रॉपर्टी लगाओगे, यू विल राइट इट log u प्लस log v, एंड देन यू विल फॉलो द डिफरेंशिएशन. अब यहाँ आप अलजबरा अप्लाई करोगे, अलजबरा अप्लाई करने के बाद डिफरेंशिएशन ऑफ log u प्लस डिफरेंशिएशन ऑफ log v करोगे. जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने क्वेश्चन लिया है, आई नीड टू फाइंड डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स स्क्वायर इंटू साइन एक्स. यू कैन सी हेयर टू फंक्शंस आर देयर, सो दिस इज टाइप ऑफ यू एंड वी. तो पहले मैंने लॉग की प्रॉपर्टी लगाई है, लॉग एक्स स्क्वायर प्लस लॉग साइन एक्स. अब हम इसका आगे डिफरेंशिएशन फॉलो करेंगे, इसमें अलजेब्रा लगाओगे और फिर डिफरेंशिएशन करेंगे. और यदि आपके पास टाइप है लॉग ऑफ यू अपॉन वी, तो log m upon n का प्रॉपर्टी आपकी होती है log m minus log n. यदि यहाँ log u upon v है, तो आप लिखोगे log u minus log v. Then you will continue the differentiation. For example, यदि मेरे पास है log x upon sin x, it is u and it is v. तो पहले आप log की प्रॉपर्टी लगाओगे log x minus log sin x. Now apply algebra and find the differentiation. नेक्स्ट रूल्स, रूल थर्ड, यदि आपके पास है log f1 raise to the power f2. अब यहाँ याद करो, आपने ये प्रॉपर्टी किया log m raise to the power n is n log m. इट इज log n log m. तो आपके पास सिमिलरली यदि यहाँ log आपका वन फंक्शन raise to the power another फंक्शन हो, वन फंक्शन raise to the power another फंक्शन हो, तो आपकी प्रॉपर्टी लगेगी f2 log f1, log m raise to the power n, n log m, f1 raise to the power f2, f2 log f1. यहां आपके पास फिर दो फंक्शन मिल जाएंगे, प्रोडक्ट आपके पास होगी फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड फंक्शन. जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं, यदि मेरे पास है, मुझे डिफरेंशिएशन निकालना है log x cube plus 2 raise to the power 7x. तो वन फंक्शन रेज टू द पावर अनदर फंक्शन, फंक्शन कब है, जब उसमें वेरिएबल x है. यदि ये x नहीं होता तो ये कॉन्स्टेंट ट्रीट होता आपका, लेकिन अभी ये जब तक x है तो वो फंक्शन बन गया आपका. तो फर्स्ट फंक्शन, फंक्शन वन रेज टू द पावर अनदर फंक्शन टू. तो आप पहले log की प्रॉपर्टी लगाओगे, log की प्रॉपर्टी लगेगी 7x log x cube plus 2. अब आपके पास ये दो फंक्शन है, अब आप डिफरेंशिएशन u इंटू v करके लगाओगे. यहाँ पे डिफरेंशिएशन ऑफ 7x इंटू log x cube plus 2. फर्स्ट फंक्शन को छोड़ो, सेकेंड का डिफरेंशिएशन करो, प्लस सेकेंड को छोड़ो, फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करो. इस तरीके से आप इस डिफरेंशिएशन को कंटिन्यू करोगे. अगर log में आपका फंक्शन इस तरह का है log f1, बेस में f2 है आपके पास में एक फंक्शन, उसके बेस में भी आपका f2 है. यहाँ हमारा बेस नेचुरल e एक्सपोनेंशियल चलता है, लेकिन अगर एक्सपोनेंशियल ना होकर हमारा कोई फंक्शन बेस में है, तो हमारे इसकी प्रॉपर्टी हमारी होती है log f1 अपॉन log f2. जैसे फॉर एग्जांपल मैंने लिखा है log x टू द बेस sin x. तो पहले आप इसकी प्रॉपर्टी लगाओगे log x अपॉन log sin x. और अब आपको यहाँ क्या फॉर्म मिल गई,
डिफरेंशिएशन ऑफ u अपॉन v, रेशनल फॉर्म। अब आप यहाँ क्वोशेंट रूल लगाकर इसकी डिफरेंशिएशन को फाइंड आउट करोगे। नेक्स्ट, यदि आपको डिफरेंशिएशन निकालना है e रेज टू द पावर log f, तो आपका डिफरेंशिएशन आपका है f, e एंड log बोथ विल कैंसल्ड आउट, वी कैन थिंक ऑफ दिस, अदरवाइज इट इज नॉट लाइक दैट, बट यहाँ आपका e और log एक दूसरे से कैंसिल, एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, कैंसिल हो गए हैं, तो हमारे पास डिफरेंशिएशन आ गया। हम सिर्फ f का डिफरेंशिएशन करेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास है e रेज टू द पावर log x cube, तो अल्टीमेटली मुझे करना क्या है, मुझे डिफरेंशिएशन x cube का निकालना है, और x cube का डिफरेंशिएशन आपका 3x² आंसर आ जाएगा। What is if it is log x to the base a? अगर बेस में कॉन्स्टेंट है, फंक्शन नहीं है, तब भी आपका फॉर्मूला उसी की तरह सिमिलर है जैसा हमने यहाँ किया था, इस स्टेप पे किया था हमने कि log f1 upon log f2, यहाँ हमारे पास फॉर्मूला क्या बनेगा, log x upon log a। बस व्हाट इज द डिफरेंस, दिस log a इज नाउ कॉन्स्टेंट, क्योंकि हम डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो log a इज कॉन्स्टेंट, तो आपका फिर डिफरेंशिएशन होगा 1 upon log a इज एज इट इज, एंड log x का डिफरेंशिएशन 1 upon x। इस प्रॉपर्टी में आपका x 0 से बड़ा होना चाहिए, a 0 से बड़ा होना चाहिए, और 1 के इक्वल नहीं होना चाहिए, दिस a शुड नॉट बी इक्वल टू 1। नाउ डिफरेंशिएशन फॉर हायर पावर्स इन ट्रिग्नोमेट्रिक कंपोजिट फंक्शंस। चिल्ड्रन प्रीवियस स्लाइड मैंने आपको डिफरेंशिएशन बताया, cos f का डिफरेंशिएशन क्या है, cos f का डिफरेंशिएशन है माइनस साइन f इनटू डिफरेंशिएशन ऑफ f। लेकिन अगर यहाँ पर आ गया cos raised to the power n f, तो इसका हमारा डिफरेंशिएशन क्या होगा, n पहले आप सबसे पहले करोगे पावर के लिए डिफरेंशिएशन, फिर आप करोगे cos का डिफरेंशिएशन, और फिर आप करोगे फंक्शन का डिफरेंशिएशन, तो आपका डिफरेंशिएशन बनेगा n cos raised to the power n minus 1 f and differentiation of cos f, where n is a constant and f is a function and x is in radians। सो सिमिलरली यदि cos की जगह आपका कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, sin, cosec, tan, cot, tan, सभी के लिए सेम है आपका, पहले आप पावर के लिए डिफरेंशिएशन करोगे, फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डिफरेंशिएशन करोगे, और फिर आप फंक्शन का डिफरेंशिएशन करोगे। जैसे यहाँ आपका है cosec n f, तो n cosec n minus 1 f, और साथ में डिफरेंशिएशन होगा cosec f का। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे करना है डिफरेंशिएशन cos की पावर 25x9, सब सबसे पहले हम करेंगे पावर के लिए डिफरेंशिएशन, फिर करेंगे cos के लिए डिफरेंशिएशन, और फिर करेंगे x की पावर 9 का डिफरेंशिएशन। तो 25 cos 24, ये एक पावर कम हुई, एंगल एज इट इज, तो हमने पहले किया पावर का डिफरेंशिएशन, अब डिफरेंशिएशन ऑफ cos f, f इज x की पावर 9, तो cos x की पावर 9 का डिफरेंशिएशन करेंगे, और फिर हम करेंगे x की पावर 9 का डिफरेंशिएशन, तो अल्टीमेटली मेरे पास आंसर आएगा दिस इनटू माइनस sin x की पावर 9 इनटू 9 x की पावर 8। अगर डिफरेंशिएशन करना है साइन क्यूब साइन एक्स की पावर 7, यू कैन सी इट इज साइन क्यूब थीटा, ये आपका थीटा के प्लेस पर है, एफ है ये आपका, तो साइन क्यूब एफ, तो पहले 3 sin² f, फिर डिफरेंशिएशन ऑफ साइन एफ, और फिर डिफरेंशिएशन ऑफ एफ आप करोगे। लाइकवाइज आप इसको भी देख सकते हो, कॉसेक माइनस 7/3 f, थीटा के प्लेस पे आपके पास एक फंक्शन है, आपने उसका डिफरेंशिएशन करना है कॉसेक एन एफ, तो पहले आपकी एन कॉसेक एन माइनस 1 f, फिर आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो कॉसेक f का, और फिर डिफरेंशिएशन करोगे f का। इस तरीके से आप ट्रिग्नोमेट्रिक कंपोजिट फंक्शंस के डिफरेंशिएशन करोगे। हेयर आर फ्यू प्रैक्टिस सम्स, आपने जितना भी अब तक लर्न किया है इसे बेटा आपको एक नहीं दो तीन बार कम से कम देखने की जरूरत है, ताकि आपको हर चीज अच्छे से समझ आए, और आप इसको दो बार तीन बार देखने के बाद एनसीईआरटी के ये क्वेश्चंस जरूर करोगे,
तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा. यस, बिलीव मी चिल्ड्रन, आपका मैक्सिमम डिफरेंशिएशन आपने यहाँ से 11th में कर रखा है, 50% मिनिमम आपने कर रखा है. तो ये सारे क्वेश्चन बहुत छोटे हैं, 19 क्वेश्चन है, ये 19 मिनट के क्वेश्चन हैं, आपको ये कॉन्फिडेंस देंगे करने के बाद. एंड फिर आप ये एक प्रैक्टिस वर्कशीट मैंने दी है आपको, 66 क्वेश्चन 66 मिनट्स की है. देखो जैसे सबसे पहला क्वेश्चन आपका है फिफ्थ रूट ऑफ एक्स स्क्वायर रेज़ टू द पावर 1/5. तो ये किस टाइप का फंक्शन है, f की पावर n, आप डिफरेंशिएट करोगे n f की पावर n माइनस 1. अगर मैं ये क्वेश्चन देखती हूँ तो ये है a की पावर f टाइप का फंक्शन, और f में मेरे पास प्रोडक्ट में फंक्शंस हैं, मेरी प्रोडक्ट रूल लगेगा. अगर मैं इस क्वेश्चन को देखती हूँ तो ये cos ऑफ थीटा, cos ऑफ f, f पहले आप cos f के लिए डिफरेंशिएशन करेंगे, फिर आप f के लिए डिफरेंशिएशन करेंगे. तो लाइक वाइज यू ट्राई हेयर, इफ आई एम लुकिंग फॉर दिस क्वेश्चन, इट इज रूट 10 एफ, पहले आप रूट के लिए करना, फिर 10 के लिए, और फिर एफ के लिए. सो यू ट्राई ऑल दीज क्वेश्चंस. सो आई होप यू हैव अंडरस्टैंड व्हाट इज चेन रूल. एंजॉय लर्निंग, हैव फन, बाय.